إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي تمام تعریفیں اللہ مالک الملک کے لیے جس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا اور ہمیں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیدا فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انسانیت کے لیے رشد و ہدایت کا سرچشمہ بنا کر بھیجا اور یہ بات تمام انسانیت کی ہدایت کے لیے اس قرآن کو نازل فرمایا. جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں گے وہ دنیا اور آخرت کی کامیابیاں حاصل کریں گے، اور جو اپنی خواہشات کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں گے انہیں دنیا میں بھی ذلت کا سامنا ہوگا اور آخرت میں بھی وہ اللہ کی جنتوں کے وارث نہ بن سکیں گے. ہمارا دروس کا جو سلسلہ کتاب التوحید کے حوالے سے الحمدللہ اللہ کی توفیق سے جاری و ساری ہے. آج ہم نے جس موضوع کے اوپر بات کرنی ہے، جو چیپٹر جو باب آج ہم نے پڑھنا ہے، وہ کسی شخص، درخت، پتھر یا قبر وغیرہ سے برکت حاصل کرنا، اس کے متعلق شریعت کا کیا فیصلہ ہے. آج ہمارا موضوع انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے شجر و حجر اور قبور سے جو لوگ برکت حاصل کرنے کے لیے اور اپنی حاجات کو پورا کرنے کے لیے اس عقیدے کے قائل ہیں، شریعت محمدیہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتا ہے اور شریعت محمدیہ میں اس کے بارے میں کیا حکم ہے، آج ہم انشاءاللہ اس کے بارے میں جاننے کی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں کوشش کریں گے. اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی ہمیں حق بات کہنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بات کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے عین مطابق ہے اسے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اس باب میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ سورہ نجم کی اس آیت کو لے کر آئے ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ نے لات، منات اور عزا کا ذکر کرتے ہوئے یہ سوال مشرکین مکہ سے کیا، افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثة الاخرى، کہ تم ذرا بتاؤ تم نے کبھی اس لات اور اس عزا اور جو تیسری ایک اور دیوی منات کی حقیقت پر کچھ غور بھی کیا ہے؟
अल्लाह ये सवाल कुरान में मुशरिकीन मक्का से कर रहा है, अफरअयतुमुल लात वल उज्जा व मनात अस्सालिसतल उखरा, कि तीसरी जो देवी मनात है और इसी तरह लात और जो उज्जा हैं, इसके ऊपर इसकी हकीकत पर कभी गौर किया है। कुरान के अंदर बारहा जगह पर अल्लाह ने सवालिया अंदाज में, इस्तफहामिया अंदाज में सिर्फ़ और सिर्फ लोगों को उस बात के ऊपर गौर करने के लिए ये अंदाज इख्तियार किया कि लोग इससे हिदायत हासिल करें, उनको झंझोड़ने के लिए, उनके ज़मीर को जगाने के लिए, ताकि कोई अकल रखने वाला, कोई समझ रखने वाला इस बात पर गौर करे। और ये हकीकत है क्या, थोड़ी सी लात मनात और उज्जा के बारे में आप भाइयों को तारुफ करवाना चाहता हूँ, इसलिए कि आज के इस दौर में ये बात बहुत ज़रूरी है। जब इस दौर में किसी को ये कहा जाता है कि मेरे भाई अल्लाह कुरान में कहता है मेरे साथ शिर्क न करो, अल्लाह कुरान में लात मनात और उज़ा का ज़िक्र करता है, अल्लाह कुरान में उन लोगों की मजम्मत में आयात नाजिल करता है जो अल्लाह को छोड़कर इन देवी देवताओं को पूजते थे, तो हमारे ला इलम भाइयों का ये जवाब होता है कि आप मुशरिकीन मक्का की शान में, मुशरिकीन मक्का के आमाल के ऊपर उनकी ताज़ीर और उनकी मजम्मत में जो आयात नाजिल होती हैं उन्हें आप मुसलमानों के ऊपर फिट करने की कोशिश करते हैं। ये बात भी आज हम अल्लाह की तौफीक से समझने की कोशिश करेंगे कि ये कुरान जो तमाम इंसानियत को मुखातिब करता है, ये कुरान जो तमाम आलम के लिए रुश्द व हिदायत के लिए काफ़ी है, क्या इसमें जो आयात अल्लाह ने नाजिल फरमाई हैं ये मुशरिकीन मक्का यहूद व नसारा के लिए हैं? अगर ये उनके लिए हैं तो फिर मुसलमानों को इससे हिदायत कैसे हासिल होगी? ये बात भी इंशाअल्लाह आज हम इसको दलायल के साथ समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ये बात समझ लें कि लात बनू सकीफ़ की देवी का नाम है, उज़ा बनू किनाना और कुरैश के मुश्तरिका माबूदा थी, और इसी तरह मनात जो है इसका ताल्लुक बनू हिलाल से था। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करने वाले हैं, मुशरिकीन अरब ने लात को अल्लाह से मुश्तक समझा, उनका अकीदा था कि लात अल्लाह ताला की मौनस देवी है। तआलल्लाहु अन कौलिहिम उलूवन कबीरा, इस तरह उज़्ज़ा को अज़ीज़ से मुश्तक करार देते थे। अल्लामा इब्ने कसीर रहमहुल्ला लिखते हैं कि लात एक सफ़ेद पत्थर था जिस पर नक्शो नगार किए गए थे, इसको एक मकान में सजा बनाकर रखा गया और इस मकान के इर्द गिर्द बहुत बड़ी और मजबूत चार दीवारी बनाई गई जिसको खूबसूरत पर्दों से सजाया गया, और इसके बाकायदा पुजारी और प्रोहत भी थे, और ये अहले ताइफ यानी बनू सकीफ़ का बुत था, और इसी की वजह से बनू सकीफ़ कुरैश के अलावा तमाम अरब कबाइल पर अपने आप को काबले फ़ख्र जानते थे। और इब्ने हशाम रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इसके गिराने के लिए भेजा, तो सैयदना मुग़ीरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गए, पहले तो उन्होंने इसको मस्मार किया, फिर आग लगा कर जला दिया। इसी तरह दूसरी सूरत में हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लात एक नेक शख्स था जो हुज्जाज कराम को सत्तू घोलकर पिलाया करता था। जब ये फौत हो गया तो लोग इसकी कब्र के पास चिल्ले काटने लगे, और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला मज़ीद फरमाते हैं
कि एक पत्थर के करीब ये शख्स सत्तू और घी साफ करके बेचा करता था। जब ये फौत हो गया तो बनू सकीफ ने इस पत्थर की पूजा शुरू कर दी। और उसकी वजह क्या थी? क्योंकि उस पत्थर पर उस बुजुर्ग ने अपनी जिंदगी गुजारी थी। और ये आपके सामने मैंने लात का तारुफ रखा है। इसी तरह उज़्ज़ा के बारे में अल्लामा इब्ने जरीर रहमतुल्लाह लिखते हैं कि उज़्ज़ा एक दरख्त था जिसकी चार दीवारी में जिसको चार दीवारी में जो है घेर लिया गया, उसको बहुत खूबसूरत पर्दों से मुज़य्यन किया गया। ये दरख्त मक्का मुकरमा और ताइफ के दरमियान एक वादी नखला में था। कुरैश मक्का इस दरख्त की बेइंतहा इज्जत व तौकीर करते। और इसी उज़्ज़ा के मुतालिक अबू सुफियान ने जंगे उहद के मौका पर कहा, लनल उज़्ज़ा वला उज़्ज़ा लकुम, कि हमारे लिए उज़्ज़ा है और तुम्हारा कोई उज़्ज़ा नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को फरमाया, इसको जवाब दो, अल्लाह मौलाना वला मौला लकुम, कि अल्लाह ही हमारा मददगार और मौला है और तुम्हारा मौला नहीं है। इमाम नसाई और इब्ने मरवदिया ने इब्ने तुफैल से रिवायत किया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का को फतह कर लिया तो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को वादी नखला की तरफ भेजा कि जाकर उज़्ज़ा को काट दो। हज़रत खालिद बिन वलीद जब वादी नखला में पहुँचे तो देखा वहाँ तीन दरख्त थे, तीनों को काट दिया और मकान बिल्कुल बिस्मार करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी बात से बाखबर किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खालिद बिन वलीद दोबारा जाओ, तुम कोई काम नहीं करके आए। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो दोबारा नखला पहुँचे तो उज़्ज़ा के पुजारियों ने हज़रत खालिद बिन वलीद को देखते ही पहाड़ की तरफ पना ली और या उज़्ज़ा के नारे बुलंद करने लगे। जब हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो उस मुकाम के करीब गए तो क्या देखते हैं कि एक औरत बिल्कुल बरहना हालत में है, उसके बाल बिखरे हुए हैं और मट्टी उठाकर अपने सर पर डाल रही है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी ताला अन्हो ने तलवार के एक ही वार से उसका काम तमाम कर दिया। और वापस आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब यह किस्सा बयान किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वही उज़्ज़ा थी। और इसी तरह इन बातों को अगर मद्देनज़र रखते हुए ये दो जो मुशरिकीन मक्का के इला थे, उनके बातिन इला, उनके औलिया जिनकी वो पूजा करते थे, ये बात जहन में रखें कि वो कोई बुत नहीं थे, वो कोई पत्थर की मूर्तियां नहीं थीं, बल्कि उनके नेक लोग और उनके सुलहा जिनकी उन्होंने पूजा शुरू कर दी। और यही बात आज के दौर में उन भाइयों में देखी जा सकती है जो औलिया की कब्रों और मज़ारों पर यही काम करते नज़र आते हैं, बल्कि आज तो हालत उससे बदतर हो चुकी। आज के दौर में मुशरिकीन मक्का तो सिर्फ़ और सिर्फ उस वक़्त तवस्सुल की हद तक इनके कायल थे, इनके सामने नजरो न्याज और इनकी तकरीम तवस्सुल की हद तक करते थे। मा नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा का अकीदा रखते थे कि ये हमारे अल्लाह के यहाँ सिफारशी हैं। लेकिन आज के मुसलमान जिन्होंने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है, वो कब्रों और मज़ारों की तकरीम बहुत बढ़ चढ़ कर करते हैं, उनका अकीदा इसके बिल्कुल बरअक्स है और मुशरिकीन मक्का से बहुत ही ज़्यादा ख़राब और उनसे ज़्यादा गिरा हुआ अकीदा है। ये औलिया अल्लाह को हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझते हैं, उनकी कब्रों के ऊपर वो तमाम काम सर अंजाम देते हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला का हक है, जो काम सिर्फ अल्लाह के लिए किए जा सकते हैं। इसी तरह मनात के बारे में ये मक्का और मदीना के दरमियान कुदीद नामी इलाका में एक जगह
जहां पर मनात देवी का बुत नस्ब था, औस और खजरज तीनों कबीलों का ये मुश्तरका बुत था और ये तीनों कबीले इसकी बेहद ताजीम और बहुत ही तौकीर किया करते थे। हत्ता के हज के लिए अहराम भी यहीं से बांधा करते थे। और मनात इसको वो अल्लाह ताला के नाम अल मन्नान से मश्तक समझते थे। बाज अहले इलम ने कहा कि चूंकि मुशरिकीन इस मुकाम पर आकर बतौर तबर्रुक जानवर ज़िबा करते थे, खून गिराते और बहाते थे, इसलिए इसको मनात कहा जाता है। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत नकल करते हैं कि ये बुत मक्का मुकरमा और मदीना तय्यबा के दरमियान वाकया था। फतह मक्का के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हों को इसके गिराने के लिए भेजा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हों ने इसको मुनहदिम कर दिया और इसी तरह इस बात को अलामा करतबी ने इस आयत करीमा में जो है वो बयान करते हुए फरमाया है, अफरअयतुम हाज़िहिल आलिहा, कि क्या तुम इन माबूदों को नफ़ामंद या नुकसान दहिंदा समझते हो जो इनको अल्लाह के साथ शरीक बना रहे हो। ये बात जहनों में रख लेनी चाहिए कि ये लात मनात और ये उज़्ज़ा जो हैं, इनका तारुफ मैंने आप भाइयों को करवा दिया कि मुशरिकीन मक्का के ये वो बुत थे जिनको आज का मुसलमान पत्थर के बुत समझता है। वो ये समझते हैं कि शायद मुशरिकीन मक्का इतने बेवकूफ़ और जाहिल थे कि पत्थरों की मूर्तियां और बुत तराश कर उनकी इबादत किया करते थे, जबकि बात ऐसी नहीं है। मुशरिकीन मक्का कभी भी पत्थरों को नहीं पूजते थे, बल्कि उन्होंने अपने नेक लोगों को, जैसे कौम नूह के लोगों ने अपने सुलहा को, अपने नेक लोगों को पूजना शुरू कर दिया, इसी तरह मुशरिकीन मक्का ने भी नेक लोगों की जो है मूर्तियों को पूजना शुरू कर दिया और अपने वक्त के जो सुलहा थे उनके मरने के बाद उन्हीं की इबादत शुरू कर दी, उन्हीं को मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझना शुरू कर दिया। और यही बात आज के इस दौर में बिल्कुल समझ में आने वाली है। इस हदीस से मैं ये बात आप भाइयों के सामने वाजे करना चाहता हूँ कि आज के दौर में शिर्क करने वाले और उस दौर के शिर्क करने वाले और इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में जो लोग शिर्क करने वाले थे, इनके अकायद में कितनी मुमासलत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الى حنين, कि हज़रत अबू वाकिद लैसी फरमाते हैं कि हम जंगे हुनैन के मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुकाम हुनैन की तरफ जा रहे थे। वनहनु हुदसा अहदिन बिकुफ्रिन, और वो कहते हैं कि हम अभी, हमारा ज़माना कुफर अभी नया नया गुजरा था, यानी कि अभी हम नए नए मुसलमान हुए थे। वलिल मुशरिकीन सिदरतुन याकुफून इंदहा وينوطون بها أسلحتهم يقال لها ذات أنوات فمررنا بسدرة فقلنا يا رسول الله اجعل لنا ذات أنوات كما لهم ذات أنوات فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر। वो सहाबी फरमाते हैं कि रास्ते में एक जगह बेरी का दरख्त आया जिसको ذات أنوات कहा जाता था। मुशरिकीन इस दरख्त के पास बैठना बाई से बरकत ख्याल करते थे, अपने हथियार भी बरकत के लिए इस दरख्त पर लटकाया करते थे। हज़रत अबू वाकिद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, चलते चलते हम एक बेरी के दरख्त के पास से गुजरे तो हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि जैसे इन मुशरिकीन के लिए ज़ात अनवात है,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए भी एक ज़ाते अनवात मुकर्रर फरमा दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहु अकबर, बड़ी ही नागवारी से उन्होंने अल्लाहु अकबर कहा, यानी एक ऐसी बात के ऊपर कि जो उन्हें नहीं कहनी चाहिए थी। चूँकि सहाबा ये वो सहाबा थे कि जो अभी अभी जो है वो मुशरिकीन की सबसे निकल कर इस्लाम कबूल किया, दौरे जाहिलियत से निकल कर इस्लाम में शामिल हुए, इनसे मुराद वो अव्वलीन और वो सहाबा कराम नहीं थे। साबकीन और अव्वलीन की बात नहीं हो रही, बल्कि ये वो सहाबा हैं कि जो अभी नए नए मुसलमान हुए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नह सुनन कुलतुम वल्लज़ी नफ्सी बियदिह कमा क़ालत बनू इसराइल लिमूसा इज्अल लना इलाहन कमा लहुम इलाहतुन क़ाल इन्नकुम कौमुन तजहलून, के फरमाया कि बाखुदा तुम बिल्कुल वही बात कह रहे हो जो बनू इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कही थी। और मूसा अलैहिस्सलाम से क्या कहा, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम हमारे लिए भी कोई ऐसा माबूद बना दें जैसे इन लोगों के माबूद हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा तुम लोग बड़ी नादानी की बातें करते हो, बड़ी जहालत की बातें करते हो। भाइयों, ये बात इस हदीस से हमें ये पता चलता है कि लफ्जी तौर पर चाहे अल्फाज मुख्तलिफ हों, हमेशा माने का एतबार किया जाता है शरई मसाइल में। अगर मानवी तौर पर अमल एक जैसा हो तो हुक्म जो है उस माने में लगेगा। जैसा कि मूसा अलैहि सलाम की कौम में से लोगों ने कहा कि हमारे लिए भी जो है एक जो है इलाह मुकर्रर कर दो, यही बात मुशरिकीन के अंदर मुश्तरक थी, मुशरिकीन मक्का के अंदर, और यही बात उन सहाबा कराम ने कही जो अभी नए नए मुसलमान हुए थे। लेकिन उन सहाबा ने ये बात भी इस बात को माना कि हम चूँकि अभी नए नए मुसलमान हुए थे, उनके नज़दीक ये बात ऐसे ही थी कि शायद ये भी कोई अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने का ज़रिया है, ये भी कोई अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का ज़रिया है, इसलिए उन्होंने ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कही। इसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाह की बड़ाई जो है बयान की और कहा तुमने वही बात कही और तुम अपने से पहली कौमों यानी यहूद नसारा और मुशरिकीन मक्का की नक्शे कदम पर वैसे ही चलोगे जैसे वो चलते रहे। अब यहाँ पर ये बात समझ लेना ज़रूरी है, इस हदीस से हमें ये पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हल्फन ये बात कही, कसम उठाते हुए ये बात कही कि तुम्हारे अंदर भी वो खूबियाँ पाई जाएंगी, तुम्हारे अंदर भी वो मामलात पाए जाएंगे जो मुशरिकीन मक्का के अंदर थे, जो यहूद नसारा के अंदर थे। कुरान के अंदर जितनी भी आयात इस मामले में नाजिल हुई जिसमें यहूदियों और ईसाइयों की मजम्मत की गई, जिनमें मुशरिकीन की मजम्मत की गई, वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए नहीं है कि वो कोई किस्सा या कहानी है, या सिर्फ हमें अल्लाह ताला सिर्फ ये बताना चाहता है कि पहले लोग क्या करते थे। मकसद उनका बयान करने का सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मुशरिकीन ने जब अल्लाह के साथ शिर्क किया, यहूदियों और ईसाइयों ने जब अल्लाह के साथ नबियों को शामिल कर दिया, जब अल्लाह के साथ उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को, उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह की उलूहियत में शामिल कर दिया, अल्लाह के साथ शिर्क शुरू कर दिया, अल्लाह ने उनको मलऊन करार दे दिया, अल्लाह ने उनको जहन्नमी करार दे दिया, अल्लाह ने उनको अपनी रहमत से दूर कर दिया। अगर यही काम आज का मुसलमान करेगा जो काम यहूदी और ईसाई करते रहे, तो लाजमी बात है कि वो भी अल्लाह की रहमत से दूर हो जाएंगे, वो भी अल्लाह की रहमत के मुस्तहिक नहीं ठहराए जाएंगे। और आखरत में अगर वो दुनिया में इसी शिर्क के ऊपर मर गए, इसी तरह अल्लाह के साथ वो औरों को शरीक करते रहे, तौबा किए बगैर इस दुनिया से चले गए, क़यामत के दिन उन्हें जहन्नम में दाखिल किया जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में जलेंगे। और यही बात जैसा कि मुशरिकीन के बारे में इस हदीस में ये बयान हुआ
कि वो इस दरख्त के पास बैठा करते थे, इसके पास जो है बरकत हासिल करने के लिए अपने हथियार भी इस पर जो है वो लटकाया करते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को के लोगों को यही बात कही जो अल्लाह ने सूरह अंबिया में कुरान में हमारे ऊपर वाज़े कर दी, मा हाज़िहि तमासील अल्लती अंतुम लहा आकिफून, ये मूर्तियाँ कैसी हैं जिनके तुम लोग गर्विदा हो रहे हो, जिनके जो है जिनका कुर्ब हासिल करने के लिए तुम यहाँ पर ठहरते हो, यहाँ पर जो है बैठते हो। मा हाज़िहि तमासील अल्लती अंतुम लहा आकिफून, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के मुशरिकों से भी ये बात पूछी कि ये मूर्तियाँ और ये तस्वीर और ये बुत कैसे हैं कि जिनके लिए तुम्हारे दिलों में इतनी इज्जत और तकरीम है, जिनके लिए तुम्हारे दिलों के अंदर इतनी मोहब्बत है। और यही बात मुशरिकीन मक्का के अंदर उस ज़ातुल अनवार के लिए थी जिसके गिर्द वो तबर्रुक हासिल करने के लिए, जिसके का तकर्रुब और जिसका कुर्ब हासिल करने के लिए, बरकत के लिए उसके गिर्द बैठा करते, उस पर अपने हथियार जो है उनको जो है लटकाया करते। तो इन दोनों के अंदर जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के मुशरिक थे, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के मुशरिक थे, जो मूसा अलैहिस्सलाम की दौर के मुशरिक थे, और इसी तरह आज के दौर के जो मुशरिकीन हैं जिन्होंने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह तो पढ़ा है लेकिन वो भी इसी तरह कब्रों से बरकतें हासिल करने के लिए, दरख्तों से शजर और हजर से बरकतें हासिल करने के लिए, तकर्रुब हासिल करने के लिए इनको बाबरकत जगह समझते हैं, इनके गिर्द बैठते हैं, इनका तवाफ करते हैं और यहाँ पर नजर व न्याज देते हैं। ये तमाम के तमाम काम शिरकिया हैं, इनकी इस्लाम के अंदर कोई गुंजाइश नहीं। और ये काम अगर मुशरिकीन मक्का करें, अगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के मुशरिक करें, अगर मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के मुशरिक करें और चाहे आज के दौर का मुशरिक ये काम करे, ये शिर्क ही ठहराएगा, इसका नाम जो मर्जी रख लिया जाए। उस वक़्त अगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में अगर लोग जो है तमासील को, मूर्तियों को जो है बाईस तकर्रुम समझते थे, उनके साथ वो तमाम मामलात करते थे जो सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला का हक था, और इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में अगर उन्होंने बछड़े को पूजना शुरू कर दिया, वो तमाम हकूक जो कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के थे उन्होंने बछड़े को देने शुरू कर दिए, और इसी तरह मुशरिकीन मक्का ने लात मनात और उज़्ज़ा के लिए वो तमाम इबादात को मुख्तस कर दिया, लात मनात हुबल को वो तमाम हकूक दे दिए जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह मालिकुल मुल्क के लिए मखसूस थे, या उन्होंने ज़ातुल अनवात को वो दर्जा दे दिया बरकत हासिल करने के लिए। ये हक भी सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह मालिकुल मुल्क का था कि अल्लाह ही से हाजत रवाई और मुश्किल कुशाई का अकीदा रखा जाए, अल्लाह के अलावा किसी और को न तो मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझा जाए, बल्कि अल्लाह के ऊपर ईमान लाने से पहले, अल्लाह की उलूहियत और उबूदियत का इकरार करने से पहले इन तमाम बातिन इलाहों का इनकार किया जाए, इन तमाम के साथ कुफर किया जाए, उसके बाद एक अल्लाह की तौहीद को लाजिम पकड़ा जाए, तब इंसान कामिल मोमिन बनता है, मवाहिद बनता है, तौहीद परस्त बनता है। लेकिन अगर इंसान अल्लाह की तौहीद को तो मानता रहे, अल्लाह की वहदानियत का इकरार तो करता रहे, अल्लाह के लिए इबादात को मखसूस तो करता रहे, नमाज रोज़े का पाबंद तो रहे, अल्लाह के लिए सदका खैरात तो करता रहे, नजर व न्याज तो देता रहे, लेकिन उसके साथ उसके दिल के अंदर गैरुल्लाह की मोहब्बत भी मौजूद हो, उसके दिल के अंदर गैरुल्लाह के लिए भी अकीदत मौजूद हो, वो बंदा मवाहिद नहीं हो सकता, वो बंदा मोमिन नहीं हो सकता। इसलिए मवाहिद और मोमिन के दिल में, तौहीद परस्त के दिल में अल्लाह की मोहब्बत होते हुए किसी और की मोहब्बत नहीं हो सकती, और जिस दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत के साथ गैरुल्लाह की मोहब्बत हो वो शख्स कभी भी मुवाहिद नहीं हो सकता। तो ये बात
इस हदीस से हमें समझ आ जानी चाहिए कि मुशरिक किसी दौर का भी हो, अकीदे उनके एक जैसे हैं। और ये बात बड़े दुख से कहना चाहता हूँ, मकसद किसी की दिल आजारी करना नहीं है, मकसद किसी को तानो तशनी का निशाना बनाना नहीं है, लेकिन ये बात बड़ी ही कड़वी और सच्ची है कि आज का मुशरिक वो मुशरिक है जो मुसलमानों के घर में पैदा हुआ। यहूदियों और ईसाइयों को तो छोड़ दें, यहूदी और ईसाई तो उस दौर के जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी गुमराह थे, अल्लाह की रहमतों से दूर थे, लेकिन उस वक़्त का मुशरिक जो था, उस वक़्त का मक्का का मुशरिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के साथ गैरुल्लाह को इस हद तक शरीक करता था कि वो उनको अपना सफारशी मानता था, वो अल्लाह के यहाँ उनको अपना सफारशी समझता था कि ये हमें अल्लाह के करीब करते हैं, ये हमें अल्लाह के नज़दीक करते हैं, ये हमारे सिफारशी हैं, ये हमारी मुश्किलें हल करवाने में इंटरमीडियरीज हैं, ये हमें अल्लाह के का कुर्ब हासिल करवाते हैं। लेकिन आज का मुशरिक जो अपने आप को मुसलमान कहता है, जो मुसलमानों के घर में पैदा हुआ, जो ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करता है, जो नमाज भी पढ़ता है, जो रोज़ा भी रखता है, जो अरकान इस्लाम अदा करता है, जो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन हर नमाज में हर रकत में कहता है कि ऐ अल्लाह मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझ ही से मदद मांगता हूँ, लेकिन उसके बाद वो तमाम काम गैरुल्लाह की कब्रों पर जाकर करता है, मज़ारों पर जाकर उर्स मनाता है, गैरुल्लाह की नज़रों न्याज देता है, वहाँ पर जाकर जानवर भी ज़िबा करता है, वहाँ पर जाकर उनकी तकरीम वैसे करता है जो सिर्फ अल्लाह के लिए लायक है, जो किसी गैरुल्लाह के लिए लायक नहीं हो सकती, वहाँ पर जाकर सर बसजूद भी होता है। ये सजदा सिर्फ अल्लाह मालिकुल मुल्क का हक है, लेकिन आज के दौर में उलमाए सू की कमी नहीं जो न सिर्फ अपने आप को सजदे करवाते हैं बल्कि अपने बुजुर्गों की कब्रों को भी सजदागाह बनाने की तरगीब देते हैं। जहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को देख लिया जाए, जहाँ पर कहीं पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेज रहे हैं, कहीं पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेज रहे हैं कि मुशरिकीन मक्का के बुतों का कला कमा कर दो, उनको तबाह बर्बाद कर दो, मुशरिकों के जो हैं गैरुल्लाह के जो जितने भी बुत हैं जिनकी ये पूजा करते हैं, शिर्क के तमाम अड्डों को तबाह कर दो, इन तमाम रास्तों को बंद कर दो जिसके ज़रिए एक शख्स जो है तौहीद से शिर्क में मुब्तला हो सके। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तो ये रही, फतेह मक्का के मौका पर तमाम मूर्तियों को मिटाने का हुक्म दे दिया, तमाम बुतों को तोड़ने का हुक्म दे दिया, तमाम कब्रों ऊंची कब्रों को ज़मीन के बराबर करने का हुक्म दे दिया, खुद बैतुल्लाह के अंदर रखे हुए 360 बुतों को अपनी छड़ी से गिराते जाते और साथ ये ऐलान करते जाते, जा अल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका, कि हक आ गया बातिल मिट गया, बेशक बातिल मिटने के लिए है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। आज मुसलमानों के अंदर कितने ही वो लोग हैं जिनके अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनके दिलों में मोहब्बत है, जो दम भरते हैं नबी से मोहब्बत का, लेकिन अगर देखा जाए हर गली मोहल्ले में एक शिर्क का अड्डा खुला हुआ है, हर गली मोहल्ले में एक शजर और हजर की पूजा हो रही है, कहीं पर कब्रों के ऊपर मज़ारात बनाकर उनकी इबादत की जा रही है, दावा है नबी से मोहब्बत का, लेकिन काम वो नहीं किया जाता जिसका हुक्म नबी ने दिया। नबी ने वाज़े अल्लाह से ये दुआ की और ये कह दिया, अल्लाहुम्मा ला तजल कबरी वसनन युबद, ऐ अल्लाह मेरी कब्र को वसन न बनाना जिसकी इबादत की जाए। भाइयों, नबी तो अल्लाह से ये दुआ करता है कि मेरी कब्र को वसन न बनाना कि जिसके ऊपर लोग मेले लगाएं, जिसके ऊपर लोग आकर पूजा पाठ करें, जिस पर आकर वो तमाम काम करें जो मुशरिकीन मक्का लात मनात और उज्जा के साथ करते थे।
अल्लाह ने उस दुआ को कबूल कर लिया और आज आप भाई और बहनें इस बात के गवाह हैं कि कोई भी जितना भी शिर्क करने वाला हो मस्जिद नबी में जाकर वो काम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के साथ नहीं कर सकता। अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र को महफूज कर दिया, कोई भी शिर्क करने वाला वो तमाम काम जो अपने ममालिक में अपने बुजुर्गों की कब्रों के साथ औलिया अल्लाह की कब्रों के साथ करना उनका पेशा है और जो उनका वतीरा है ये काम वो बैतुल्लाह में जाकर मस्जिद नबी में जाकर ये काम वो नहीं कर सकते। लेकिन अगर आज के दौर में कोई शख्स, कोई मवाहिद, कोई तौहीद परस्त इन शिर्क के अड्डों को ख़त्म करने की बात करे, अगर ये कहे कि ये जो शिर्क के अड्डे बन चुके हैं इन्हें मस्मार करना चाहिए, इन्हें गिराना चाहिए, दीन इस्लाम के अंदर इनकी कोई इनका कोई शरई सबूत नहीं, इन मज़ारात की कोई गुंजाइश नहीं, इन शिर्क के अड्डों की कोई जो है दलील नहीं, तो वो लोग एहतजाज पर उतर आते हैं, वहाबियत का टाइटल लगाकर लोगों को वहाबी और गुस्ताख कहना शुरू कर देते हैं। भाइयों, ये काम मैंने आप भाइयों के सामने आप भाइयों को ये बता दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम के लिए कितने सहाबा को मुख्तस किया और हज़रत खालिद बिन वलीद को दो दफ़ा भेजा, जब उन्हें जो है वो लात को जो है और मनात और इसी तरह उज़ार जब तक वो ख़त्म नहीं हो गई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को इस ड्यूटी पर मुख्तस किए रखा और शिर्क का कोई भी ऐसा चोर दरवाज़ा खुला न रहने दिया जिस वजह से उम्मत मुहम्मदिया के अंदर शिर्क फैलता। लेकिन बदकिस्मती के साथ आज मुसलमानों के ममालिक के अंदर इल्ला माशा अल्लाह, जिसके ऊपर अल्लाह का खसूसी फजल व करम हो, अक्सरियत जो है अक्सरियत आज शिर्क में मुबतला है और इसका जिक्र अल्लाह कुरान में करता है सूरह यूसुफ में, वमा युमिनु बिल्लाही वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाही इल्ला वहुम मुशरिकून, कि अक्सरियत अल्लाह के ऊपर ईमान लाने के बाद शिर्क करने वालों की है। आज का मुसलमान कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह को तो जानता है लेकिन तौहीद उलूहियत और तौहीद रुबूबियत से नावाकिफ है, उसे मालूम ही नहीं कि अल्लाह के रब होने के क्या लवाजमात हैं। अगर अल्लाह को रब माना जाए तो फिर किन किन कामों से बचना होगा, किन किन इबादात से और किन ऐसे मामलात से अपने आप को रोकना होगा कि अगर वो गैरुल्लाह के लिए की जाएं तो अल्लाह की तौहीद में शिर्क हो जाता है और तौहीद उलूहियत के अल्लाह ही के लिए अपनी तमाम इबादात को खालिस करना, ये भी आज इसका इल्म भी लोगों के अंदर बड़ा मख्फी हो चुका। लोग तकर्रुब हासिल करने के लिए, लोग अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए ऐसे वो तमाम गैर शरई तरीके अपनाए हुए हैं कि जो बिदात के ज़ुमरे में भी आते हैं और अगर वो अपनी हदूद से तजावुज़ कर जाएं तो वो शिर्क में चले जाते हैं, जिसमें आज के दौर में आप भाइयों को मालूम है कि ये कब्रों के इर्द गिर्द तवाफ़ करना, ये मज़ारात का बनाना, ये पक्की कब्रें बनाना, इन कब्रों पर बैठना, यहाँ पर नजर व न्याज देना, यहाँ पर उर्स मनाना, यहाँ पर मेले लगाना और इसी तरह यहाँ पर रुकू और सुजूद करना, इन अहले कबूर से ये अकीदा रखना कि ये हमारे अल्लाह के यहाँ सिफारशी हैं, ये हमें अल्लाह के करीब करते हैं, ये बिल्कुल वही अकीदा है जो मुशरिकीन मक्का का अकीदा था। भाइयों, हमें अपनी तौहीद को सही कर लेना चाहिए। ये आज के दौर में आपने बारह जगह पर देखा होगा, कहीं पर दरख्तों की ताज़ीम की जाती है, रंग बिरंगे झंडे लगाकर वहाँ पर रंग बिरंगे कपड़े लटकाकर लोग उसी दरख्त को बाइस बरकत समझना शुरू कर देते हैं। इसी तरह अब चूँकि जिद्दत का दौर है, बाज़ जगहों पर अगर दरख्त नहीं कोई खंबा खड़ा है, लोग उस खंबे को पूजना शुरू कर देते हैं, उसके साथ कपड़े और झंडे लटकाना शुरू कर देते हैं, मन्नतें मानना शुरू कर देते हैं। फिर इसी तरह पत्थरों को पूजने की जो जिद्दत आज लोगों ने इख्तियार कर ली, जदीद दौर में पत्थरों की मूर्तियां तो नहीं बनाते
लेकिन कब्रों को संगे मरमर का बनाकर उनके ऊपर बड़े बड़े मिजारात तामीर करके उसके ऊपर तमाम हुकाम किए जाते हैं जो शिर्क अकबर है, जो कि सरी शिर्क है और जो अल्लाह ताला की तौहीद के बिल्कुल मुनाफी है। तो ये बात हमें आज के इस दर्स से जो बातें हमें पता चलती हैं उसका खुलासा बयान करके आज के इस दर्स को हम जो है वो ख़त्म करते हैं। हमने आज के इस दर्स में ये बात समझी है कि सहाबा कराम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो सवाल किया वो सिर्फ सवाल की हद तक था, मारिफत उस सूरत अल-अम्र लज़ी तलबू, कि ये बात हमें पता होनी चाहिए कि सहाबा कराम ने जो सवाल किया उसकी सही तौजीह और मारफत कि कौनहिम लम यफअलू। सहाबा कराम ने सवाल किया लेकिन उस सवाल को अमली जामा नहीं पहनाया, बल्कि मामला जो है सिर्फ सवाल की हद तक था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए भी एक ज़ाते अनवात मुकर्रर कर दें जैसा कि मुशरिकीन मक्का का ज़ातुल अनवात है। ये एक सवाल था और उन सहाबा की तरफ से जो नए नए मुसलमान हुए उनके नज़दीक ये भी कोई अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने का कोई शरई तरीका था। उन्हें ये बात मालूम न थी कि ये बहुत ही जो है बड़ा जुर्म है और ये अकीदे के मुनाफी है, इसलिए उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया। कौनहिम कसद तकर्रुबा इल्लाह बिज़ालिक लिज़न्निहिम अन्नहु युहिब्बुहु। और ये बात भी हमें पता चलती है कि सहाबा किराम का मकसद सिर्फ अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल करना था, इसके सिवा कुछ उनका मकसूद न था, क्योंकि उनके जहन में ये बात थी कि अल्लाह ताला इसे पसंद करता है। और इसी तरह जब बात सहाबा किराम से जो है शिर्क की ये नौयत मख्फी रही तो उनके अलावा दूसरे लोगों के इल्म की क्या वक़्त बाकी रह जाती है, यानी कि अन्नहुम इज़ा जाहिलू हाज़ा फ़गैरुहुम अवला बिल जहल, कि जब बात सहाबा किराम पर शिर्क की ये नौयत मख्फी रही तो उनके अलावा जो आज के दौर में या वो लोग के जो सहाबा के दर्जे को नहीं पहुंच सकते उनसे ये बात का पोशीदा रह जाना तो बहुत ज़्यादा इस बात का इम्कान है। इसी तरह हमने ये बात भी समझी है कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के आमाल सालिया के बदले मगफरत का जो वादा दिया गया है वो दूसरे लोगों को मुयस्सर नहीं है, यानी कि सहाबा कराम का जो मुकाम है जो दर्जा है उसको दूसरे लोग नहीं पहुंच सकते। इसके बाद ये बात भी इसमें ये मौजूद थी आज के दर्स में कि सहाबा कराम को इस मामले में माजूर नहीं समझा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की फौरन तरदीद कर दी और फरमाया अल्लाह अकबर, यही तो वो रास्ते हैं, तुम भी अपने पहलों के रास्ते की पैरवी करोगे जो तुमसे पहले गुजर गए। और इस अमूर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी सख्ती के साथ जो है इसकी तरदीद की और सहाबा कराम को ये बावर करवाया कि ये काम शिर्क के ज़ुमरे में आता है और ये बात जो है जायज़ नहीं है। और इसी तरह सहाबा कराम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो फरमाइश की ये यही फरमाइश बनी इसराइल की फरमाइश जैसी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुमने तो बिल्कुल वैसी ही बात की जैसी बनी इसराइल ने की जब उन्होंने हज़रत मूसा अलैहि सलाम से कहा कि हमारे लिए भी कोई माबूद जो है बना दें। और इसके बाद इस किस्म के तबर्रुक के हवाले से जो लोग ये समझते हैं कि दरख्तों से पत्थरों से और मज़ारों से और कब्रों से तबर्रुक हासिल किया जा सकता है ये ला इलाहा इल्लल्लाह के मानी का इनकार है। इस किस्म का तबर्रुक हासिल करना शरीयत के अंदर कतन जायज़ नहीं, बल्कि ये शिर्क में ले जाने वाले आमाल हैं। और ला इलाहा इल्लल्लाह का जो माना है जो उसका मकसूद है उसके ये बिल्कुल ख़िलाफ़ है, इसलिए ये कतन जायज़ नहीं कि अल्लाह ताला के अलावा किसी गैरुल्लाह से
तबर्रुक हासिल करने के लिए ये अकीदा रखा जाए या किसी जगह का तवाफ़ किया जाए या सफ़र इख्तियार किया जाए अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए, ये शरीयत मुहम्मदिया में इस्लाम के अंदर ये कतन जायज़ नहीं है। इसके बाद ये बात भी पता चल गई कि शिर्क की दो किस्में हैं, शिर्क अकबर और शिर्क असगर है, और सहाबा कराम के सवाल पर उनको मुर्तद नहीं समझा गया, जिससे ये बात पता चलती है कि एक शिर्क अकबर है, एक शिर्क असगर है, और सहाबा कराम जो हैं उन्होंने सिर्फ सवाल किया, सवाल से आगे मामला नहीं गया। ये बात जहनों में क्लियर हो जानी चाहिए कि सवाल करने से इंसान के ऊपर, जब तक इंसान गुनाह का मुर्तकिब ना हो जाए, इंसान के ऊपर किसी किस्म के जो है मलामत या उसके ऊपर किसी किस्म की हद जो है नहीं लगती। अगर मामला सवाल तक हो तो वो उसके लिए उसका मुआवजा सिर्फ़ और सिर्फ उसकी इसलाह के लिए उसे जो है ताज़ीरन उससे उसको जो है उसका मुआवजा किया जा सकता है, लेकिन उसे मुअद्दद इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता, उसके ऊपर किसी किस्म का की हद जो है ना जो है वो नाफिज नहीं की जा सकती, और उसका गुनाह जो है वो गुनाह शुमार नहीं किया जाएगा जब तक इंसान जो है गुनाह का मुर्तकिब ना हो जाए। तो आज के इस दर्स का खुलासा ये है कि हमें आज के इस दौर को मद्देनज़र रखते हुए उन तमाम कामों से बचना चाहिए। सबसे पहली बात, मुशरिकीन मक्का की मुशाबियत हमें नहीं करनी चाहिए, यहूद नज़ारा की मुशाबियत नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पेशन गोई कर दी, अहादीस में ये बात फरमा दी कि तुम अपने से पहले लोगों की मुशाबियत करोगे, तुम अपने से पहले कौमों के नक्शे कदम पर चलोगे, लिहाजा ये काम हमारे लिए जायज़ नहीं है। इसलिए कि जो काम मुशरिकीन मक्का ने, जो काम यहूदियों और ईसाइयों ने किए, उसकी बिना पर अल्लाह ने उनको अपनी रहमतों से दूर कर दिया, अल्लाह ने उनको अपनी लानतों का मुस्तहिक ठहराया, और आखरत में उनको जहन्नम की खुशखबरी सुनाई। हमारे लिए ये कतन जायज़ नहीं है कि हम उन्हीं आमाल और अफ़ाल को अपनाएं, और ये बात भी हमारे लिए कतन जायज़ नहीं कि हम कुरान की आयात हमारे सामने जब पढ़ी जाएँ, जब ये बताया जाए कि फ़लाँ काम करना शिर्क है, शिर्क की माफ़ी नहीं है अगर अल्लाह से तौबा किए बग़ैर मर जाए। मुशरिकीन मक्का ने ये काम किया तो वो अल्लाह की जहन्नम के हकदार ठहरे, तो ये बात कहकर अपना दामन झाड़ते हुए उठ नहीं जाना चाहिए कि ये तो मुशरिकीन मक्का के बारे में आयात नाजिल हुई, ये मुसलमानों पर फिट करना जायज़ नहीं है, मुसलमानों को काफिर कहना, मुसलमानों को मुशरिक कहना ठीक है, तकफीर करने के कायल हम नहीं, किसी के ऊपर कुफर के फतवे लगाने की बात हम नहीं कर रहे, लेकिन हमें इस बात से ज़रूर सबक उठा हासिल करना चाहिए कि जब मुशरिकीन मक्का ने वो काम किया, अल्लाह ने उनको मुशरिक कहा, अगर आज का मुसलमान वही काम करेगा वो कभी भी मुवाहिद नहीं कहला सकता, वो भी मुशरिक ही कहलाएगा जब तक अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा नहीं कर लेता। लिहाजा ये आयात न सिर्फ मुशरिकीन मक्का और यहूद नसारा के लिए नाजिल हुई, बल्कि ये तमाम इंसानों के लिए नाजिल हुई, और हमारे लिए इसके अंदर ये सबक है कि जब यहूद नसारा ने अल्लाह के हुक्मों के खिलाफ किया, अल्लाह की तौहीद को ना माना, अल्लाह के साथ शिर्क किया, वो अल्लाह की रहमतों से दूर हो गए, हम भी अगर ये काम करेंगे तो हम भी अल्लाह की रहमतों से दूर हो जाएंगे, और हमें भी आखरत में जहन्नम में जलना पड़ेगा। लिहाजा हमें अपनी तौहीद का फ़िक्र करना चाहिए, हमें अपने अकीदे की फ़िक्र करनी चाहिए, और हमें उन तमाम बातों से रुक जाना चाहिए जो आज बिलखसूस बरे सगीर पाक व हिंद में राइज हैं, और बिलअमूम बाकी ममालिक में भी इल्ला माशाअल्लाह ये शिरकिया काम हो रहे हैं। हमें ज़रूरत इस बात की है आज के इस पुरफितन दौर में हम अल्लाह की तौहीद को बुलंद करें, और जितना हो सके इन कुफ्रिया और शिरकिया आमाल की मजम्मत करें, लोगों को इस बात का फहम दें कि ये काम शिर्क हैं, और ये शिरकिया काम जो हैं इनसे रुक जाना चाहिए। अल्लाह से दुआ करें,
अल्लाह ताला हमें सही तौहीद का फहम नसीब फरमाए और जब तक हम जिंदा रहें हमें अल्लाह ताला तौहीद पर और दीन इस्लाम पर कायम और दायम रखे। हमें अल्लाह ताला तौफीक दे कि हम इस तौहीद को फैलाते रहें, अल्लाह की तौहीद को सर बुलंद करते रहें और लोगों को शिर्क से निकाल कर तौहीद के रास्ते पर अल्लाह की तौफीक से गामजन करते रहें। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।